बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे दोस्तों ने क्या हाल है। मेरे दोस्त आज ये साढ़े को एक आया है सल्लाफ एक्सीवेटर 200 का ये सीजो का इंजन है सीजो का जापानी इंजन को ये सल्लाफ इंजन को लगता है ना ये सल्लाफ जिंदा अपना जाम में भी आ शार्ट है चेक कर दें क्या मसला है। वीडियो में जुड़े रहिए और सारे चैनल को सब्सक्राइब करो। आने वाली नई वीडियो तुहाडे तक आसानी नाल पहुंच जावे। हुण शुरू करने आ सलफ दी रिपेयरिंग। ये छोटी कुप्पी है भाई जड़ी वड्डी कुप्पी तरह लगी स्टार्टिंग वाली चाबी जना चाबी सुई का करंट आना है। पहले चाबी सुई का इंजन करंट आना है इसको हो के फिर इस कुप्पी जाना है। ओए होए सलाह ते जोड़ा है पानी की वजह को कार्बन और नेचर रंग ना पिया है ये सामने तो नजर आंदा पिया उसी इसको बाहर काट दें बाहर काट के फिर चेक करते हैं। सारा जाम होया पे सारा पानी बड़ा भी नहीं होए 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 सारा सारा ये सलावती जो है पानी की वजह को ये मशीन खलोती रही और जंग लग गई बिच बारिश आनी रही ना उसकी वजह को जंग लग गई सारा ये देखो सारा जंग लगा पे जो कार्बन फसे पान बिच आर्मेचर दी सफाई करे सुन बॉडी दी सफाई करे सुन ते तुरना वीडियो शेयर करे सु सारी।
माशाल्लाह कितना कचरा है, सारा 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 जो है ना पानी पानी वाले की वजह से रंग गया। इन्हें कार्बन बाहर कट दें, कार्बन को जो है ना पेट्रोल ना धोसूं, पेट्रोल ना धो के हाउस खुले ने गरारी बाहर कट दें, कुछ चेक करेंगे। चिमटा गरारी वाला सला फोन खोल के दे अपने गरारी ठीक है भाई, ते बुशी ठीक है। उस तो बाद इन सलाफ को कर देना फिट, गरीस शरीस ला के, ते वीडियो देखनी है पूरी, वीडियो बड़ी मज़ेदार है। गरीस ला लेनी है, चिमटा फंसा लेना है। उस तो बाद बुश ते गरीस लानी है, एक फिट करना है। गरारी बह गई, उस तो बाद यही काबला वो इत्थे फसाना। हाउसिंग फिट करके उस तो बाद एटा पाए फसाना उत्ते। बोल्ड लाना बैरंग गरीस कर दें, सुबह तो वाला है।
इस तो बाद कुपी फिट करनी है। कुपी सही है, फिट करना है। कुपी फिट हो गई है। इस तो बाद आर्मेचर फिट करना है। ग्रीस लानी है, ग्रीस। इस तो बाद आर्मेचर फिट हो गया। आर्मेचर तो बाद बॉडी ते करम प्लेट ही फिट कर सकते। बॉडी फिट हो गई है। इस तो बाद एक कपड़ा है। और थले कार्बन टाइट कर जो कार्बन प्लेट वाले छोटे। नाप करा नाप करा। सलफ तैयार हो गए, बिल्कुल फिट है। अञा ला के चेक कर सा ते साडे चैनल को सब्सक्राइब करो। आने वाली वीडियो तेरे तक नोटिफिकेशन पहुंची रही। बड़िया मज़ेदार वीडियो सलफ दियाँ, जनरेटर दियाँ, कंप्यूटराइज फॉल्ट हो कोई एक्सीवेटर दा, लोडर दा, डंपर दा, कोई किसी मशीन होंदे अस काम करते हैं, कार का काम करते हैं, कंप्यूटराइज मशीनों का काम करते हैं। तो तक वीडियो
नोटिफिकेशन पहुंचती रही। तो जल्दी जल्दी कर लो सारे चैनल को सब्सक्राइब। साडा नंबर है दिता हुआ वीडियो नाल, ते कहें दा मालूमात पता करना है कर सकते हो।